हेलो फ्रेंड, कैसे हो? देख सकते हैं कि हमारे पास एक कोरियर बॉक्स रखा हुआ है जो कि फ्लिपकार्ट से मंगाया गया है दोस्तों। और दोस्तों इसमें क्या है देखते हैं। वैसे तो दोस्तों हमने इसका अनबॉक्सिंग कर दिया है, लेकिन तब पर भी दोस्तों अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूँ कि इसमें है क्या। तो देखिए दोस्तों, इसका अनबॉक्सिंग हो चुका है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसमें है दोस्तों बेरिंग पुलर, जो कि दोस्तों फैन का बेरिंग निकालने में काम आता है दोस्तों। देख सकते हैं, देखिए दोस्तों दो साइड वाला है। वही दोस्तों ये है इसका कैप, और ये है दोस्तों, ये है दोस्तों। अगले वीडियो में दोस्तों हम इसका बताएंगे कि इसका यूज कैसे